Hey guys, welcome back to our own YouTube channel Civil Technical. सो फ्रेंड्स, इन प्रीवियस वीडियो जो मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाई थी इसमें हमने डिटेल एनालिसिस किया था रिगार्डिंग डेवलपमेंट लेंथ। सबसे पहले हमने जाना था कि डेवलपमेंट लेंथ को क्यों प्रोवाइड किया जाता है, रीज़न क्या है इसके पीछे। सेकेंडली हमने देखा कि डेवलपमेंट लेंथ को आखिर कैसे प्रोवाइड किया जाता है, जिस पर मैंने को वीडियो भी दिखाई कि अगर आपका टॉप बार है तो टॉप बार में कैसे प्रोवाइड करते हैं, अगर आपका बॉटम बार है तो उसमें कैसे प्रोवाइड किया जाता है, उसका डायरेक्शन क्या होता है। एंड थर्ड हमने बात किया था मिस्टेक के ऊपर में कि कौन कौन सा जनरल मिस्टेक जो परफॉर्म हो जाते हैं अगर आप सही से उसको सुपरवाइज नहीं करोगे तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप आई बटन में जाकर उस वीडियो को देख सकते हो। सो फ्रेंड, आज का जो हमारा टॉपिक है वो स्टिल डेवलपमेंट लेंथ के ऊपर ही बेस्ड है, बट मैं यहाँ पे आपको कुछ स्पेशल केसेस के बारे में बताने वाला हूँ कि वहाँ पे अगर ऐसा कोई इशू आ जाता है तो फिर उसको कैसे सॉल्व किया जाता है। क्योंकि एक फील्ड एक्सपीरियंस होना बहुत डिफरेंट चीज़ होता है। हम लोग के पास टेक्निकल नॉलेज तो होती है, बट अगर आप फ्रेशर हो और आपके पास फील्ड एक्सपीरियंस नहीं है तो ये सारे प्रॉब्लम्स जब आते हैं तो पता नहीं रहता कि आखिर इसको सॉल्व कैसे करना है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करो। इससे आपको हमारे जो लेटेस्ट अपडेट है वो हमेशा सबसे पहले मिलते रहेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आप इस वीडियो को अच्छे से एनालाइज करोगे ना तो ये आपको बीम दिख रहा है और ये आपका सपोर्ट है, कॉलम है। आप यहाँ पे देखोगे जो हमने डेवलपमेंट लेंथ यहाँ पे प्रोवाइड की है वो इनवर्ड डायरेक्शन, आपका जो टॉप बार है ना वो इनवर्ड डायरेक्शन में ना जाकर डेवलपमेंट लेंथ आपका टॉप में चला गया, अपवर्ड डायरेक्शन में चला गया। ये देखो, ये अपवर्ड डायरेक्शन में चला गया। बट मैंने बताया था आपको कि जो टॉप बार होता है उसका जो आपका डेवलपमेंट लेंथ का जो डायरेक्शन होगा वो इनवर्ड होगा, कॉलम के अंदर जाएगा इनवर्ड डायरेक्शन में, और हमारा जो बॉटम बार होगा उसका डायरेक्शन क्या होगा, अपवर्ड। तब तो ये ग्रिप बनाएगा, एक होल्ड बना लेगा आपका जो कॉलम का कंक्रीट मेंबर है और जो बीम का कंक्रीट मेंबर है उन दोनों के बीच है। बट आप तो यहाँ पे देख रहे हो कि ये इनवर्ड ना जाकर अपवर्ड चला गया है। सबसे पहले मैं यहाँ पे बताऊंगा कि आखिर ऐसा क्यों किया गया और ये सेफ है कि नहीं है। सबसे पहले तो आप ये जान लो कि आखिर ऐसा किया क्यों गया। जब मैंने बोला कि आपको इनवर्ड डायरेक्शन में रखना है तो फिर यहाँ पे डेवलपमेंट लेंथ अपवर्ड डायरेक्शन में क्यों प्रोवाइड किया गया है। एंड फ्रेंड्स, ये फ्रेशर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसलिए प्लीज़ कहीं पे भी आप स्किप मत करो। सो अब यहाँ पे बात करते हैं कॉज के ऊपर में कि हुआ क्या यहाँ पे। तो एक्चुअली ये जो आपने जो बीम देखा था, तो ये जो बीम है इसमें जो हमारी जो डेप्थ है, बीम की जो डेप्थ है वो है आपकी 16 इंच, ठीक है। और अगर आप इसको mm में कन्वर्ट कर देते हो तो आपको यहाँ पे मिलता है 406.4 mm, तो जिसको आप अराउंड मान लो कि 400 mm आपके यहाँ पे बीम की डेप्थ है, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमें जो डेवलपमेंट लेंथ यहाँ पे प्रोवाइड करनी है, तो हमारी जो स्ट्रक्चरल डिज़ाइन के हिसाब से हमें जो स्पेसिफिकेशन यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है वो प्रोवाइड किया गया है 50D। और जैसे मैंने आपको बोला है कि ये कोई भी स्टैंडर्ड नहीं होता है, ये एज़ पर स्पेसिफिकेशन स्ट्रक्चरल डिज़ाइन के हिसाब से आपको यहाँ पे वैल्यूज़ प्रोवाइड किया जाता है, क्योंकि डेवलपमेंट लेंथ बहुत चीज़ों पर डिपेंड करता है। इनफैक्ट आपके ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट पे भी डिपेंड करता है। तो सारी चीज़ों का एनालाइज करने के बाद जो हमारा जो यहाँ पे फॉर्मूला जो यूज़ करना वो यूज़ करना 50D। तो 50 यहाँ पे जो हमारा जो टॉप बार है उसका जो डाया है वो है 12 mm, ठीक है। तो 50D के हिसाब से जो हमारा डेवलपमेंट लेंथ निकल के आ जाता है वो आ जाता है 600 mm। तो आप यहाँ देख सकते हो कि बीम का डेप्थ है आपका 400 mm, लेकिन हमारा जो यहाँ पे डेवलपमेंट लेंथ निकल के आ रहा है वो 600 mm निकल के आ रहा है। और आपका जो टॉप बार होगा उसको जो डेवलपमेंट लेंथ उसमें प्रोवाइड करेंगे तो उसका जो डायरेक्शन होगा वो कहाँ होगा, वो होगा इनवर्ड डायरेक्शन। ओके, तो इनवर्ड डायरेक्शन के लिए 600 mm है, लेकिन हमारे पास जो स्पेस है वो 400 ही है, मतलब 200 mm आपका डेवलपमेंट लेंथ एक्स्ट्रा है। तो उस कंडीशन में वहाँ पे क्या करना चाहिए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो इंजीनियर ने सॉल्यूशन निकाला वो उसने क्या किया कि उसने डेवलपमेंट लेंथ का जो डायरेक्शन है उसको चेंज कर दिया। टॉप बार के लिए इनवर्ड होना चाहिए, बट यहाँ पे उसने अपवर्ड प्रोवाइड कर दिया, ठीक है। लेकिन एक क्वेश्चन आपके दिमाग में ये आ रहा था कि ठीक है यहाँ पे इन्होंने डायरेक्शन चेंज किया तो क्या हम लोग डेवलपमेंट लेंथ जो हमारी निकल के आ रही है क्या उसको थोड़ा कम नहीं कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि हमारा जो लेंथ निकला वो निकला 600 mm LD के लिए, एंड हमारा बीम लेंथ कितना, डेप्थ कितना था 406, चलो 400 है, ठीक है। तो ऐसा भी तो कर सकते हैं कि चलो कुछ कम कर देते हैं, वहाँ पे हमारे पास 400 है तो इसको ही घटाकर 380 कर देते हैं भाई, तब तो आराम से बीम में आ जाएगा और हमें उसका डायरेक्शन चेंज नहीं करना होगा। लेकिन मैं बता दूं कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप उसके लेंथ को चेंज मत करो। जो हमारा जो डेवलपमेंट लेंथ स्पेसिफिकेशन के हिसाब से जो आ रहा है अब उसके लेंथ को बिल्कुल भी चेंज नहीं करो, क्योंकि आप बहुत सारा स्ट्रक्चर जो फेलियर होता है ना फ्रेंड, वो सिर्फ इसलिए हो जाता है ना कि आपका जो बीम में रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड किया गया वो स्लिप आउट करके बाहर आ जाता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इसके लेंथ में, इसके डायमेंशन में कोई भी छेड़छाड़ मत करो। हाँ, अगर आप साइड पे काम कर रहे हो और उसके बाद आपके पास ऐसा प्रॉब्लम आता है कि बीम का जो डेप्थ है वो
कम हो गया है और आपका जो डेवलपमेंट लेंथ है LD है उसकी लेंथ ज़्यादा हो गई है, तो उस कंडीशन में ये किया जा सकता है कि आप उसको इनवर्ट ना करके आउटवर्ड रख दो, लेकिन उसकी जो लेंथ रहेगी, जो डायमेंशन रहेगा, जो स्पेसिफिकेशन के हिसाब से हमें मिलता है, आप उसको बिल्कुल भी चेंज मत करो, आप उतना रखो, बस आप यहाँ पे डायरेक्शन को चेंज कर सकते हो। बट ये है कि ये कभी कभी प्रॉब्लम अराइज होता है, ज़्यादातर होता है कि ये प्रॉब्लम नहीं आता, बट स्टिल अगर आप साइट पे हो, आप काम करा रहे हो और अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो इस तरीके से बिल्कुल इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। सो फ्रेंड, मैं यहाँ पे अपनी वीडियो को एंड करता हूँ। यहाँ पे मैंने एक कंप्लीट वीडियो बना दिया है रिगार्डिंग डेवलपमेंट लेंथ, तो मैं एक प्लेलिस्ट यहाँ पे कंपोज कर दूंगा कि जहाँ पे आपको दोनों वीडियोस एक जगह पे दिख जाएंगे। तो प्रीवियस वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो आप उसको भी देख सकते हो, और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर आपको किसी भी कंटेंट पे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट में बताओ रिगार्डिंग कंटेंट, या फिर कोई डाउट है या कोई सजेशन है, आप प्लीज़ कमेंट में आके मुझे बताओ। मैं आपका कोई डाउट रहेगा उसको क्लियर करने की कोशिश करूँगा, और अगर आपको किसी कंटेंट पे वीडियो चाहिए तो मैं उस कंटेंट पे वीडियो बनाऊँगा। अदरवाइज़ थैंक यू सो मच।